నమశ్రీ యతి రాజాయ వివేకానంద సూరయే సచ్చిసుఖ స్వరూపాయ స్వామినే తాపహారిణే అవర్ వెరీ డిస్టింగ్విష్డ్ శ్రీమతి సుధా రామన్ ఇండియన్ ఫారిన్ సర్వీస్ ఆఫీసర్ వి హావ్ ఆల్సో విత్ అస్ అవర్ వెరీ డియర్ యుఎన్ ఖాబరే అడిషనల్ కమిషనర్ కేంద్రీయ విద్యాలయ సంఘటన్ రెవ్యూర్ స్వామి సుప్రకాశ్ ఆనంద్జీ అవర్ సీనియర్ రిసోర్స్ పర్సన్స్ అదర్ డిస్టింగ్విష్ గెస్ట్ టీచర్స్ అండ్ అదర్ ఫ్యాకల్టీ మెంబర్స్ ఆఫ్ డిఫరెంట్ స్కూల్స్ అండ్ ఫైనలీ ది సెంటర్ ఆఫ్ అట్రాక్షన్ ఆఫ్ టుడేస్ ప్రోగ్రామ్ ద చిల్డ్రన్ హు హవ్ కమ్ ఇన్ రెస్పాన్స్ టు ద కాల్ ఇన్ ద నేమ్ ఆఫ్ స్వామి వివేకానంద్ Of course, we are extremely happy to have with us these two very distinguished personalities. Before they speak, probably, of course, already they have spoken about Mr. Khavare. Incidentally, he started his career in Ramakrishna Mission Devghar on the 2nd of February 1984. And yesterday was the last day of his service in the Kendriya Vidyalaya Sangathan. He has come here to surrender to Swami Vivekananda. He has been a pillar of strength for our Awakened Citizen program. I am sure many of the schools here are implementing this. And without his support, it would have been very difficult for us to take it this far. I hope even after he demits office, he would still wield considerable influence with the Sangathan so that we can approach him as and when we require. Srimati Sudha Raman is a very distinguished Indian Forest Service officer. She has done some path-breaking work in water conservation, etc. Many other items related to environment. She is presently holding a very responsible position in the Vandalur Zoo of Tamil Nadu, somewhere near Chennai. Of course, more details about her would be, you know, made available to you or announced just before her speech. It's really nice of her to come all the way from Chennai to be with us. Now, coming to the program itself, we have been endeavoring, you know, the Ramakrishna Mission, as you all know, was set up by Swami Vivekananda in 1897. Uske pehle 4 saal America mein Chicago Dharma Mahasammelan mein bhag lene ke liye gaye the. Wahan dekhe unhone bahut hi chakit ho gaye kaise ek sanghatanik roop mein kitni sundar kaam kar rahe. Bharat mein unhone dekha humko paas sab hai. लेकिन इस संगठन की शक्ति के अभाव में ठीक ढंग से काम नहीं कर पा रहे. सो वी आर वेरी गुड इंडिविजुअल्स बट वी लैक द ऑर्गेनाइजेशनल एबिलिटी. बट दैट इज व्हाट ग्रेटली अट्रैक्टेड हिम व्हेन ही वेंट टू अमेरिका. जब वापस आए पहले उन्होंने रामकृष्ण मिशन प्रतिष्ठा किया, वो भी बहुत ही एक कठिनाई परिस्थिति के अंदर, क्योंकि कोई समझ नहीं पाए थे. इनफैक्ट यू नो I often say that we have not understood even a fraction of what Swami Vivekananda was and what he wanted us to do and what was his prescription for this nation. Hum tik tik unki bani sandesh sunte the, ye desh bahut aage hota tha abhi tak. Even now we are struggling abhi. Of course it's a transition phase abhi jo ho raha hai. There are people who talk negatively about things that are happening, but you know, when any transition happens, to Swamiji mein hamesha hi kehte the, are aap sab suye mein pehle jag jao, let there be some element of rajas in you. You are sleeping, you are deeply immersed in tamas. Isiliye tamasik avastha se rajasik avastha aane mein usme bahut kuch sangharsh hoga, bahut sare cheez hoga. Lekin even whatever is happening in this country is largely because people are becoming more and more aware. There's lot of awareness, there's lot of knowledge. People know, they are learning to think what is right, what is wrong.
गलत ढंग से भी कुछ करें भी सुधारने की कोई मौका है, आप कुछ नहीं जानते हैं, आप अच्छा बुराई कैसे आप समझ पाएंगे। सो ऑब्वियसली पर्सनली आई फील देयर इज अ ट्रेमेंडस होप फॉर दिस कंट्री बिकॉज स्वामी विवेकानंद हैड क्लियरली प्रोफेसीड दैट द फ्यूचर ग्लोरी ऑफ इंडिया वुड फार सरपास देयर पास्ट ग्लोरी। मैं सिर्फ बोल रहा नहीं, मैं देख रहा हूं। इसीलिए उन्होंने ये रामकृष्ण मिशन स्थापना किया, क्यों? सारा देश का मार्गदर्शन करने के लिए। वो जानते थे, अभी भी मान लीजिए उस समय उन्होंने स्थापना किया, क्या 15-20 सन्यासी रहा करते थे, लेकिन वही मिशन के सामने उन्हें बहुत बड़ा मत उद्देश्य रखा था। उसके अंदर उन्होंने बोला दो चीज ये मिशन का उद्देश्य होगा, आत्मनो मोक्षार्थम जगत हिताय च। क्योंकि भारतीय परंपरा में हिंदू धर्म के अनुसार सब व्यक्ति सब इंसान अपना मुक्ति के लिए जरूर प्रयास करेंगे। आप संन्यास आश्रम में भी हो, गृहस्थ आश्रम में भी हो, जहां भी हो, आप सब अपने अपने मुक्ति के लिए प्रयास करेंगे। लेकिन ऐसे कोई संगठन करने में, स्थापना करने में, इसके माध्यम में सन्यासी लोग गृहस्थ लोग के साथ मिलके ऐसे कुछ काम करेंगे जिसके माध्यम में जगत को हित फैलाएगा, साथ के साथ अपना मुक्ति भी एक माध्यम बनेगा। दैट वॉज हिज आइडिया। ही थॉट अबाउट अ वंडरफुल हार्मनी ऑफ द टू डिस्टिंक्ट वेज ऑफ लाइफ, नेमली वन थ्रू द हाउस होल्डर्स पाथ, द अदर टू द पाथ ऑफ रिनन्सिएशन। दैट इज वाई many many ashramas, many people who are supposed to be traditionalists, they don't even understand ye kya ho raha hai ramkrishna mission mein, koi baithe hain ve unka do teen telephone hai, baat karte rehte hain, paisa uthate hain, building banate hain, all that, no, there's a great purpose behind it, that's why he did it, and slowly we are seeing the results of his, you know, endeavor, what his vision was, slowly we are trying to understand today। वो तो दूसरी बात है, बट एसेंशियली टुडे यू नो व्हाट वी आर ट्राइंग टू डू टू द चिल्ड्रन, बिकॉज यू नो ये देश में बहुत सारा समस्या है, उसके अंदर एक बड़ी समस्या है हम लोग का जो द पॉपुलेशन संख्या में इतनी ज्यादा है, संभालना बहुत मुश्किल हो रहा है। इवन इफ यू हैव गुड आइडियाज, इवन इफ यू वॉन्ट टू गिव गुड एजुकेशन, कितनी बच्चे के दे पाएंगे? पैसे की अभाव, जगह की अभाव, टीचरों की अभाव, सब कुछ अभाव के अंदर हम लोग प्रयास करते रहे। इसीलिए कम से कम बच्चे लोग इतना समझ पाए शिक्षा से, शिक्षित होना क्या है मूलतः इतना समझना चाहिए। वी शुड अंडरस्टैंड, ऑल ऑफ यू चिल्ड्रेन, मेनी ऑफ यू आर कमिंग फ्रॉम वेरी प्रिविलेज बैकग्राउंड, मेनी ऑफ यू आर स्टडिंग इन वेरी गुड स्कूल्स, अच्छे अच्छे स्कूल में आप सबको पढ़ाई हो रहा है, लेकिन पढ़ाई इतना हम लोग समझ लें, कोई अच्छा मार्क्स मिलना, डॉक्टर बनना, इंजीनियर बनना, कोई कंप्यूटर स्पेशलिस्ट बनना, इतना ही आप समझ लें, आपका जीवन बिल्कुल बेकार हो जाएगा। बट यू मस्ट अंडरस्टैंड व्हाट एग्जैक्टली इज एजुकेशन, शिक्षा क्या है। स्वामी जी शिक्षा के बारे में बहुत कुछ उन्होंने समझाया। उसके अंदर पहले तो उन्होंने बोला शिक्षा के माध्यम में छात्र छात्राएं आत्मश्रद्धा लाभ करेंगे, ए ट्रेमेंडस सेंस ऑफ सेल्फ बिलीव। मैं तो सोच रहा हूं एक आयाम, एक आइडिया हम सब बच्चे लोग के अंदर डाल दें। इफ यू गिव देम दिस वन आइडिया एंड वन मेथोडोलॉजी बाय विच टू अवेकन दिस, प्रोबेबली आवर वर्क इन द फील्ड ऑफ एजुकेशन वुड हैव प्रोग्रेस्ड वेरी फास्ट। तो शिक्षित होना क्या है? आत्म श्रद्धा जागृत होना अंदर से। एंड देन स्वामी जी हैज टोल्ड मेनी थिंग्स अपार्ट फ्रॉम दी, आल्सो सेज डू यू कॉल इट एन एजुकेशन व्हिच डज नॉट इंस्टिल ए स्पिरिट ऑफ फिलान्थ्रोफी। क्योंकि ये देश का हम सब कुछ भला करना चाहते हैं, सिर्फ गवर्नमेंट की माध्यम में होगा नहीं, कितना पैसा गवर्नमेंट डालेंगे। बट इफ सिटीजन्स बिकम अवेकन, मेरा जो जरूरत है उसके मैं बहुत
ज्यादा मेरा कमाई हो रहा है, मैं कैसे बांटू, कैसे दूसरे किसी से सहायता करे. सो दैट वॉज वॉट ही सेड, ए स्पिरिट ऑफ फिलान्थ्रोपी शुड बी अवेकन इफ यू कॉल यूर सेल्फ एज एजुकेटेड. क्योंकि ये भी आप सबको समझना चाहिए, जितने अच्छे अच्छे स्कूल्स हैं, ऑल दैट आर पॉसिबल बिकॉज सो मच इज कॉन्ट्रीब्यूटेड बाई गवर्नमेंट, सो मच इज कॉन्ट्रीब्यूटेड बाई द टैक्स पेयर्स, सो मच इज कॉन्ट्रीब्यूटेड बाई समाज में जो रहने वाले हैं, सारा सोसाइटी सब मिलके एक अच्छा प्रतिष्ठान होना संभव. सो डोंट थिंक दैट बिकॉज यूर पेरेंट्स आर पेइंग द फीस यू आर एबल टू स्टडी इन सच अ स्कूल. फॉर एवरी गुड स्कूल, फॉर एवरी स्कूल, फॉर एवरी इनिशिएटिव, सो मच ऑफ सैक्रिफाइस, सो मच ऑफ कंट्रीब्यूशन इज नीडेड फ्रॉम एवर सो मेनी पीपल, देन ओनली इट इज पॉसिबल टू एस्टैब्लिश एन इंस्टीट्यूट. इसीलिए स्वामी जी ने कहा, मैं उसका शिक्षा नहीं मानता हूं, वह शिक्षा के माध्यम में कोई विधवा को हम कोई ये आंख से जो आंसू निकल रहा है उसका मैं साफ नहीं कर सकता. इज एन आई डोंट क्वाल इट एजुकेशन विच विल नॉट हेल्प मी वाइप आउट द टीयर्स ऑफ अ विडो और ब्रिंग अ पीस ऑफ ब्रेड टू द माउथ ऑफ एन ऑर्फन. इसीलिए शिक्षा के बहुत गहराई से समझना चाहिए आप सब. इसलिए हर साल विवेकानंद कॉम्पिटिशन के माध्यम में कुछ स्वामी विवेकानंद की मौलिक चिंताधारा कुछ हम लोग आपको अंदर डालना प्रयास करते हैं. सो दैट इवन फ्रॉम अ यंग एंड इम्प्रेशनेबल एज यू बिकम एसोसिएट विद स्वामी विवेकानंद आइडियाज. कम से कम स्वामी जी के बारे में सोचो, कुछ किताब पढ़ो. क्योंकि इफ यू लुक एट हिम एक्सटर्नली, आप बाहर से देखें एक गिरवाधारी सन्यासी है, क्या उनके साथ मेरा क्या लेना देना है आप सोच सकते. स्वामी जी ये देश में सबसे प्रासंगिक व्यक्ति कोई हो सकता है वो स्वामी विवेकानंद, क्योंकि वो तो बहुत आराम से रह सकते थे, लेकिन उन्होंने अपना सब सुख सब कुछ सुविधाएं त्याग के देश के लिए अपना जीवन उन्होंने बलिदान दिया था. अमेरिका से उन्होंने वापस लौटा इन 1897. अगले 5 साल दिन रात उनका एकमात्र सोच विचार था भारत माता, भारत माता. कैसे देश का जागरण संभव है, इसलिए 5 साल के अंदर उन्होंने समाज के लिए बहुत कुछ उन्होंने दिया. उसके अंदर विशेष रूप से युवकों के लिए बहुत कुछ दिया, शिक्षा क्या है ठीक से सबको समझाने के लिए कोशिश किया था. सो यू नो यस कॉन्ट्रीब्यूटेड टू एवरी सेगमेंट ऑफ ह्यूमन सोसाइटी, बट स्पेशली ही टॉक्ड अबाउट यूथ, ही टॉक्ड अबाउट एजुकेशन, ही टॉक्ड अबाउट एवरीथिंग एल्स. ये भी आप सबका, हम सब जो भी जीवन में बड़ा होना चाहते हैं, हूएवर वांट्स टू अचीव समथिंग ग्रेट इन लाइफ, ऑल थिंक ऑफ ए रोल मॉडल. हम सबको सामने ऐसे कोई आदर्श कोई होना चाहिए जिसका जीवन देख के हम लोग बड़ा कुछ करेंगे, उत्साहित हो जाएंगे, ऊर्जा मिलेगी हम लोग का. सो यू नो नॉर्मली वेयर डू यू सर्च फॉर ए रोल मॉडल. कोई अभी तो ज्यादा से ज्यादा कोई अभिनेता व अभिनेत्री व कोई खिलवाड़, एदर समवन फ्रॉम द फील्ड ऑफ फिल्म और इन द फील्ड ऑफ स्पोर्ट्स एक्सेट्रा, यंगस्टर्स ट्राई टू एक्सेप्ट और यू नो कीप फॉरवर्ड इन देयर माइंड एज देयर आइडियल्स. लेकिन इसमें क्या दिक्कत है, मान लीजिए ऑल ऑफ देम ऑब्वियसली हैव स्ट्रगल हार्ड टू कम टू वेयर दे आर. मान लीजिए कोई एक खिलवाड़ के बारे में आप बताएंगे, इवन नाउ ए पर्सन लाइक से विराट कोहली, हाउ मच ही स्ट्रगल्ड, इवन नाउ हाउ मच ही स्ट्रगल्ड, दैट्स ओके. बट देन यू नो व्हेन यू एक्सेप्ट अ रोल मॉडल फ्रॉम अ पर्टिकुलर फील्ड, मान लीजिए कोई एक विशिष्ट कोई जगह से, ऐसी कोई जगत से आप किसी को आपका रोल मॉडल बनाए, देन यू नो यू कैन प्रॉब्ली गो ओनली इन दैट फील्ड और इन दैट डायरेक्शन. सपोजिंग यू आर नॉट सो गुड इन योर फील्ड, probably you will end up as a failure. But if you take a person like Swami Vivekananda as your role model, isme kya hai, aapka jeevan mein aise kuch aap shiksha prapt kare jiske madhyam mein aap jis disha mein aage badhana chahte hain us disha mein badhana sambhav hoga. Suppose you accept Swami Vivekananda as role model, what happens, he gives you a general prescription, he gives you how to build your life, how to build your character, how to stand on your own feet, how can you become truly, you know, developed as a personality.
The result is, in whichever direction you want to go ahead, you have a wonderful, you know, formula, a wonderful prescription for progressing in your life. इसीलिए मेरा यही आपके सामने मैं विनती करता हूँ, एक निवेदन करना चाहता हूँ, जितना संभव छोटी छोटी किताब लेके स्वामी जी के मौलिक चिंता, उन्होंने क्या कहा शिक्षा के बारे में, युवकों के बारे में क्या कहा, ये देश के बारे में क्या कहा, समाज सुधार के बारे में क्या कहा, सर्वोपरि ये भारत देश के बारे में क्या कहा, आप थोड़ा इसके साथ थोड़ा समझ लें, थोड़ा भी अपनाएं जीवन में. आई थिंक ऑल ऑफ यू विल बिकम वंडरफुल सिटीजन ऑफ दिस कंट्री एंड यू विल कॉन्ट्रीब्यूट वेरी पॉजिटिवली. See, every one of us, all of us should join together. Then only a new India, the India of Swamiji Vivekananda's dream is possible. So all of us, hum sabko isme kuch karna hai. All of us have a role to play in this. Remember that. Koi aisa soche, nahi soche, main kya karun? No. Each one of us has to do and each one of us will do. And that's how we will really actualize Swami Vivekananda's dream. And I'm sure all of you will definitely see a wonderfully awakened India where there will be much more prosperity, peace, harmony, and happiness. Thank you.